हेलो गाइज, माटेल मैकेनिकल यूट्यूब में आपका स्वागत है। तो गाइज, आज का इस वीडियो में हीरो मेस्ट्रो एज का गियर बॉक्स मैंने ओपन किया है। तो गाइज, इस गाड़ी में ये फॉल्ट है कि उसका आइडल गियर है, उसको चेंज करना है। तो गाइज देख सकते हैं मैं आइडल गियर चेंज कर रहा हूँ। तो गाइज देखिए, ये उसका बड़ी शाफ्टिंग है जहाँ उसका व्हील लगता है। देखिए एकदम सही है, उसका टी भी सही है, उसका टी भी चेक कर लेना चाहिए। तो गाइज ये है बड़ी शाफ्टिंग, उसकी जो व्हील लगता है। तो गाइज आपको दिखाता हूँ, ये है उसका आइडल गियर। तो गाइज उसमें ये कमी है कि उसकी ज़्यादा प्ले हो गई है और उसका टी कट गया है, इसलिए गाड़ी चलने में दिक्कत होती है, झटका लेके गाड़ी चलती है। तो गाइज देखिए, ये मैं नया लगाना है उसको। तो गाइज ये है उसका नया आइडल गियर। आप देखिए उसमें थोड़ी सी प्ले नहीं है। तो गाइज आइडल गियर लगाना है। तो गाइज इसमें कभी बेरिंग की प्रॉब्लम आती है, कभी आइडल गियर की प्रॉब्लम आती है। तो गाइज देखिए इसमें 3 बेरिंग आती है, वो बेरिंग भी चेक कर लेना चाहिए। ये है उसका ऑयल सील को भी चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि ऑयल सील कट गया होता तो ऑयल लीक हो सकता है। तो चलो गाइज स्टार्ट करता है बिना देरी के लिए। तो गाइज ये मैं आइडल गियर लगा दिया है और ये बड़ा वाला शाफ्टिंग लगाऊंगा। तो गाइज देखिए, यहाँ उसका व्हील फिट होता है। देखिए दोनों कैसे मूव कर रहा है। और गाइज ये चक्कर को देख लेना चाहिए, उसका टी जहाँ मूव होता है उसी से साइड लगाना है। तो गाइज देखिए उसका टी, तो ये चक्कर में उसका टी चेक कर लगा देता हूँ। तो गाइज आपको खास ये ध्यान रखना है और उसका टी मूव जिस तरह रहे इस तरह लगाना है। तो गाइज देखिए ये 3 चक्कर कैसे मूव कर रहा है। तो गाइज ये आइडल गियर मैंने लगा दिया है, एकदम सही से फिट कर दिया है। तो गाइज इसका टी 3 गियरों की एकदम सही है। तो गाइज इस गाड़ी में कभी भी बेरिंग की भी प्रॉब्लम आती है। तो गाइज ये थोड़ा सा भी मैं सॉल्यूशन ट्यूब भी लगा देता हूँ, क्योंकि गाइज ऑयल का लीक ना हो। और ये कवर एकदम सही है, ट्यूब सॉल्यूशन मारना ज़रूरी है, क्योंकि ये गियर बॉक्स बार बार खोला नहीं जाता। क्योंकि गियर बॉक्स खोलने का कारण यही है, कभी आइडल गियर की प्रॉब्लम आती है, कभी इसमें बेरिंग की भी प्रॉब्लम आती है। आप देख सकते हो 3 बेरिंगों लगी हुई है। इसमें ज़्यादा 100,004 की जो शाफ्टिंग पे लगती है बेरिंग, उसकी ज़्यादा कमी आती है। तो गाइज गियर बॉक्स को चेंज करना खास यही कारण बनता है कि उसमें जो उसका टी कट जाता है, इसे गियर में आवाज़ आती है। तो गाइज चलो मैं ये बॉक्स फिट कर रहा हूँ, आप देखिए। तो गाइज ये गियर बॉक्स में लगा देता हूँ। लगाते समय गाइज खास ये ध्यान रखना है क्योंकि उसका सील कट ना जाए। हैमर के फटके से लगाकर उसको दबा देना है और वो शाफ्टिंग भी थोड़ी घुमा देनी चाहिए, क्योंकि ये है उसका पूरा 10 mm का बोल्ट, जो पुली की तरह 3 बोल्ट आते हैं, वो मैं लगा देता हूँ। तो गाइस ये बोल्ट बहुत अच्छे तरह फिट कर देना चाहिए, एक भी बोल्ट लूज रहना ना चाहिए, क्योंकि अगर ये बोल्ट लूज हो गया तो ऑयल लीक हो सकता है और फिर से आपकी गियर बॉक्स कट जाती है। तो गाइस ये 10 mm का टीपाना लेकर ये सारे बोल्ट में फिट कर देता हूँ। तो गाइस
इस वीडियो में सारा नॉलेज आपको मिल जाएगा, तो वीडियो गाइज एंड तक देखना है। एक्टिवा, मेस्ट्रो एज, प्लेजर सभी गाड़ियों में गियर बॉक्स एक ही तरह असेंबल आते हैं और ये शाफ्टिंग पुली वाली है, वो भी घुमा लेना चाहिए और उसकी बेरिंग भी चेक कर लेना चाहिए। तो गाइज अब ये मैं पुली फिट कर देता हूँ और उसकी आइडल गियर मैंने लगा दी है। तो गाइज ये मैं वॉशर लगा देता हूँ और पूरी तरह वो बोल्ट फिट कर देता हूँ। तो गाइज ये बोल्ट एकदम टाइट कर दिया। तो गाइज देखिए ये पुली वाली नट में फिट कर देता हूँ, उसको पूरी तरह फिट कर देना चाहिए, क्योंकि ये नट लूज रह गई तो ये पुली बाहर आ सकती है। तो गाइज सारा वीडियो मैंने बनाया है गियरबॉक्स को किस तरह फिट किया जाता है। तो गाइज एंड तक देखिए, उस वीडियो में आपको सारा नॉलेज मिल जाएगा। और गाइज सही तरीका यही है आइडल गियर को फिट किस तरह किया जाता है। तो गाइज हमारी चैनल पसंद आए तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना।